हे गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा 5 बेस्ट मेडिसिन फॉर एंटी कोल्ड, एलर्जिक, खांसी, जुकाम में जो काफी ज्यादा कारगर साबित हो सकती है। अगर आपको भी सर्दी खांसी जुकाम बराबर बना रहता है या होता रहता है तो आपके घर में ये एक टैबलेट होनी ही चाहिए। इनमें से कोई भी एक टैबलेट या फिर पांचों रख लीजिएगा तो बहुत ज्यादा फायदा होगा। पहली टैबलेट आती है सीनारेस्ट टैबलेट, जिसके बारे में आपने सुना ही होगा, जिसमें आपको पीशियम, फेंडाफिन, क्लोरोफेनामाइन मिलता है, जो बंदना, खांसी, जुकाम सब में काम करता है। ये एक एथिकल टैबलेट आती है। दूसरी टैबलेट आती है चेस्ट एंड कोल्ड, जो सिप्ला की आती है, ये भी कोल्ड टैबलेट के लिए आती है। तीसरे आते हैं शुडीन कोल्ड, जो एक एथिकल आती है, सर्दी जुकाम बुखार में काफी बेस्ट रिजल्ट इन टैबलेट्स का होता है। नेक्स्ट आता है विक्स एक्शन 500, जिसके बारे में कई लोग जानते होंगे, टीवी पे इनके एड आपको दिखते ही रहते हैं। पांचवा आता है डी कोल्ड टैबलेट, जो आपको बंदना, खांसी, जुकाम सब में ये पांचों टैबलेट जो होती है काफी ज्यादा बेस्ट मेडिसिन है आपको कोल्ड के राहत दिलाने के लिए। ऐसी हेल्पफुल जानकारी के हमारे मेडिकल जानकारी शॉर्ट्स को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।